नमस्कार, मैं डॉक्टर निकिता कश्यप जायसवाल, एमडी होम्योपैथ और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप सब्सक्राइब कर लें सो दैट इसी तरह के आपको और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलते रहें। आजकल लोग बड़ा कंफ्यूज हो रहे हैं कि कैसे हम समझे कि हमें कोरोना वायरस वाले सिम्टम्स देखने को मिल रहे हैं या हमको वायरल मिल रहा है, नॉर्मल फ्लू के सिम्टम्स हैं, कॉमन कोल्ड है या एलर्जिक है। क्योंकि धीरे धीरे अब सर्दी का मौसम आ रहा है और नॉर्मली भी लोगों में फ्लू के सिम्टम्स, सर्दी, खांसी ये सब देखने को मिलता है। तो आप किस तरह डिफरेंशिएट कर पाएंगे, आज हम इस वीडियो में ये डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एलर्जिक कफ की या एलर्जिक कोल्ड की। तो एलर्जिक या जैसे हम बोले वायु प्रदूषण की वजह से जो होता है उसमें सबसे पहला पॉइंट आता है आपको छींके आएंगी, उसके साथ साथ आपको सूखी खांसी रहेगी, मतलब ड्राई कफ अलॉन्ग विद दैट स्नीजिंग। ये दो चीज आपको मिलेंगी। अगर ये दो चीज मिल रही है तो ये हो सकता है पोल्यूशन की वजह से आपको कोई पर्टिकुलर पोलन या स्मोक की वजह से आपको एलर्जी हो, उस कारण आपको ये सिम्टम्स देखने को मिल रहे हैं। हम आगे चले तो कॉमन कोल्ड या जिसे हम सामान्य जुकाम बोलते हैं, उसमें हमें क्या क्या सिम्टम देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहला मिलेगा खांसी, दूसरा कफ या बलगम का निकलना, छींक का आना और कंटिन्यूअस रनिंग नोज या नाक का बहना। ये जो सिम्टम्स हैं ये सामान्य जुकाम में देखने को मिलते हैं। फिर हम आगे अगर बात करें फ्लू के लक्षण क्या क्या होते हैं और फ्लू में क्या क्या देखने को मिलता है, तो आपको फ्लू में खांसी के साथ साथ कफ, उसके साथ साथ स्नीजिंग यानी कि छींक का आना, नाक का बहना, रनिंग नोज, शरीर में दर्द होना। पेशेंट बोलता है कि मुझे बॉडी एक हो रहा है, साथ में मुझे सर्दी, खांसी, थोड़ा हल्का फुल्का बुखार और बहुत ज्यादा वीकनेस लग रही है। तो ये अगर आपको सिम्टम्स देखने को मिल रहे हैं तो ये फ्लू के सिम्टम्स हैं। तो हो सकता है आप उसे कोविड के लक्षण समझ रहे हो लेकिन ये एक सामान्य फ्लू हो। अब यदि आपको सूखी खांसी यानी कि ड्राई कफ, साथ साथ छींकों का आना, शरीर में दर्द, बॉडी एक, इसके अलावा वीकनेस, कमजोरी, उसके साथ साथ आपको तेज बुखार आ रहा है और इन्हीं सब सिम्टम्स के साथ में आपको सांस लेने में भी तकलीफ हो रही है, आपको पसलियों में दर्द हो रहा है, आपको बहुत ज्यादा कमजोरी फील हो रही है, तो ये सारे लक्षण कोरोना वायरस के सिम्टम्स हैं। कोरोना वायरस का मरीज आमतौर पर ये सारे सिम्टम्स को फेस कर रहा होता है। इसके साथ साथ कई बार हल्की सी सर्दी, उसके साथ साथ फीवर और टेस्ट और स्मेल का चला जाना। अभी ये बहुत कॉमन हो गया है। कई पेशेंट्स आते हैं जो बोलते हैं हमको स्मेल और टेस्ट नहीं आ रहा है। तो आपको ये चीज को बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना चाहिए। आपको सबसे पहले अपना कोविड टेस्ट कराना चाहिए सो दैट अगर आपको ये सारे सिम्टम्स मिल रहे हैं और इसके अलावा आपका कोविड टेस्ट पॉजिटिव आता है तो आपको कोरोना वायरस से रिलेटेड जो आपकी मेडिसिन है वो मेडिसिन लेना चाहिए। फ्रेंड्स, हम सभी जानते हैं कि ये टाइम में शादियां भी बहुत होती हैं और आपके पास कई सारे इनविटेशंस भी आते होंगे। आपको कई जगह ऐसा होता होगा कि बहुत ज्यादा जरूरी भी होता है शादी अटेंड करना। तो ऐसे समय में क्या क्या सावधानियां बरती जाएं, एक हम इस टॉपिक पे भी डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले आप जो आपका वेन्यू है जहां पे आपको मैरिज के लिए इन्विटेशन आया है, उस जगह में कम से कम टाइम के लिए रहें। इसके अलावा आपका जो गाड़ी है, जो भी आप अपने व्हीकल से जा रहे हैं, वो आप खुद पार्क करें। मास्क और सैनिटाइजर हमेशा साथ में लेकर जाएं। मास्क और सैनिटाइजर से ये यूज करते रहें। इसके साथ साथ बार बार अपना फेस ना टच करें, बार बार अपने चेहरे को ना छुएं। वेन्यू पे या विवाह स्थल में आप किसी भी व्यक्ति के साथ कांटेक्ट में ज्यादा क्लोजली होकर बात ना करें। कम से कम 2 गज की दूरी रखें। तो फ्रेंड्स, जब तक कोई वैक्सीन नहीं आता तब तक हमें मास्क ही हमारा वैक्सीन है ये मान के चलना है। तो स्टे सेफ, स्टे मास्क्ड। फ्रेंड्स, आई होप आपको आज का मेरा वीडियो पसंद आया होगा। कुछ हद तक आपकी जो क्वेरीज होंगी कोविड और फ्लू लाइक सिम्टम्स को लेके वो भी सॉल्व हुई होंगी। आपके अगर और भी कुछ क्वेश्चंस हैं, कुछ क्वेरीज हैं, तो आप नीचे मेल बॉक्स में मुझे मेल कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना ईमेल आईडी प्रोवाइड कर रही हूँ। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.